ये जो महिलाएं आपको वीडियो में दिख रही हैं, ये कोई क्रिमिनल नहीं है, अपराधी नहीं है। ये सीएम हेल्पलाइन क्षेत्र में काम करती हैं और इनका गुनाह बस इतना है कि इन्होंने अपने हक के लिए आवाज़ उठाई। इनका जब नौकरी लगा था तो इनको 15,000 रुपये वेतन बताया गया था, जबकि इनको खाली 7,000 वेतन मिलता है, वो भी 2-2 महीना रोक के। इनकी मांग बस इतनी है कि इनको 15,000 वेतन दिया जाए और बीच में 50 मिनट का लंच टाइम दिया जाए, जो इनको नहीं मिल रहा है। अपने देश की सरकार कहती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, यूपी में सबसे ज़्यादा बेटियां सुरक्षित हैं, तो अपने हक के लिए आवाज़ उठाने के लिए इतनी बर्बरता की जाती है लड़कियों के साथ। इन्हें घसीटा जा रहा है जैसे ये कोई बहुत बड़ी क्रिमिनल हैं, आतंकवादी हैं। अरे छोटी सी मांग है, सरकार को इनकी मांग पूरी करनी चाहिए। अगर आप लोग मेरी बात से सहमत हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। क्या हो रहा है मोदी की सरकार में? जबरदस्ती लेके जा रहे हैं, सर बचाओ। क्यों नहीं आप लोग? योगी जी से मिलना चाहते हैं, हम राजनीति में काम करते हैं, पूरे हमारे समस्याओं को क्यों आई, क्यों आज क्यों आई?